Life becomes a celebration. Never try to defeat people, just win their hearts. Good evening, everyone. I, Vedika Chauhan, Associate, Office of Programs and Experiences, welcome you all for today's session, Laws of Abundance and Money. WIC. WIC's journey started about 5 years ago when we started a humble initiative in Uttarakhand, Dehradun, to promote art and culture. The idea is to nurture this community and bring people from all walks of life together in an open forum from all over the nation to explore the culture of humanity. Till this date, we have organized a large number of events including performing arts, visual arts, literature, and panel discussions on various topics engaging people with different fields. WIC India Dehradun is Uttarakhand's one and only socio-cultural, recreational, intellectual, and entertainment center since its inception. We have with us today someone who has helped and healed a lot of people from all around the world, and in this process won a lot of hearts. Our guest of honor, Dr. Uday Shah, founder Sai Karuna Mission. Dr. Uday Shah is a spiritual scientist and founder of Sai Karuna Mission. He has done his bachelor's in homeopathic medicine and surgery. He then went on to study neuro-linguistic programming, mind energy training, neurology, graphology, and tarot. He has also done his PhD in aura research. Dr. Shah holds an experience of 16 years working in naturopathy and acupressure at Panchkani intermittent camps on chronic and incurable cases like cancer. He has done various researches, some of key being research on Reiki and aura in Singapore in 2006, research on Reiki, mind energy, NLP and aura in USA and Canada in 2008, research on Reiki and aura in Africa, Nairobi in 2008, research on aura and lifestyle in Malaysia, Thailand and Singapore in 2009, research of Buddha meditation at Nepal in 2010, research of mind energy at Dubai in 2010, research of obesity, numerology, graphology and tarot at Dubai in 2011. He founded Sai Karuna Mission in 1993 with a motive to use aura or electromagnetic field that surrounds our body as a diagnostic tool to help in evaluating the causes of diseases, karmic or genetic imprints, even before the diseases enters our physical body. Can we please request Dr. Shah to come on the stage? I would now request Dr. Sanjeev to please hand over the bouquet to him. I would also like to introduce you to our next guest of honor for today's session, Mrs. Rachna Berry. Ms. Rachna Berry is the center head of Sai Karuna Mission Dehradun. She is a professional psychological counselor, trained spiritual healer, grandmaster, and a tarot card reader. She has been working under the leadership of Dr. Shah for over 5 years now. She is also a proud member of WIC India Dehradun and will be conducting the session with Dr. Shah. I would also like to welcome Mrs. Pooja Kapoor, co-head of Sai Karuna Mission Dehradun Center, Mrs. Sarita Goyal, Center Head of Sai Karuna Mission Faridabad Center, Mrs. Akansha Dora, team member from Delhi. I would request Mrs. Rachna Berry to please conduct the session. A very good evening to all of you. We have heard about Dr. Shah's biodata, so not wasting much time. Because of a lot of limitations in the medical science, which sir found out as a medical doctor, he made a lot of research on spiritual sciences, wherein he has worked in research with his team of more than 1200 scientists under him, that what are the cause of the disease? You know, when whatever fever, whatever problem, disease, cancer, XYZ, you know, diseases which we get, we don't get it overnight, right? So what is the cause of the disease? You know, where does the disease come from? That's what Sir has researched into. And
we have world over centers, and in Dehradun, of course, we have centers in Delhi, Faridabad, and all over India also. Our major subjects are on aura research, whereby we click a photograph of your, a normal photograph of yours, we put it in a software called the BFR, and then all your dimensions of your causes of your problem, whether it's disease, whether it's a relationship, whether it's finances, whether it's health, anything, whether it's your children problem, job problem, from where the problem is coming from. Problem kahan se aa rahi hai, aapka kaun sa weak point hai jo aa raha hai, aapka body se aa raha hai, aapka past imprint se aa raha hai, aapka future mein koi negative energy aa rahi hai, whatever, it's all based on energy. So wo ek photograph ki tarah aa jata hai, which is available after this session. Then we move on to our second topic, that's called Karuna Soul DNA Healing. Karuna Soul DNA Healing, as the name says, it has to be done with a lot of compassion, right? And DNA healing, as for now, it is the highest form of healing which has been researched by Sir. That how does, these are few universal codes, okay? It's language of the universe. Like we have our own chanting, or we have Om Namah Shivaya, or Namah Shivaya, or whatever mantra we have. These are universal codes which are attunement, yani shakti path, dwara hame diye jaate hain apne masters ke through. And ye fir apne aap inki conscious hoti hai, apne aap kaam karte hain. Aapko sirf inko chant karna hai particular way mein, aur wo apne aap kaam karte hain. Right? Then we have another course called the psychic surgery, whereby we do actually, with the help of the crystals, we do the surgery of our subconscious mind. After end of this session, Mrs. Kapoor would be a better person, the best person to explain you. And then we have past life regression, wherein again we go on the cause of the disease. Bar bar agar patterns repeat ho rahe hain, bar bar diagnosis ho rahe hain, bar bar compatibility issue, bar bar galat boss mil raha hai, bar bar job chhut rahi hai, bar bar bachche sudharte fir tang karte, x, y, z reasons. We put the person in the past life regression. Now, there is a difference in our doing is that we do not do hypnosis. We directly tap the person's subconscious mind and then we go for the process, right? And then, of course, we for today, then we have Muneki rites. That's another level of kind of a healing. And today's talk, we have it on money and abundance, right? So everybody wants money in life, yes or no? How many of you don't want? No money, no honey also, right? And of course, abundance. We want lots and lots of money, yes. And by default, if you have money, you have abundance of power. By default, you are happy. By default, you know, your health is okay. Dekha jayega, abhi to aish kar lete hain, hai na? So ye hamara general attitude hota hai. So abundance, not in terms of money, yes, it is a very big part of our life. Abundance in terms of happiness, in terms of relationships, in terms of not getting ill, friendship, abundance of just being around the nature and just be yourself, you know. So that's what today's talk is all about. Okay, so without taking more of your time, I would like to really thank you, sir, for coming all the way from Bombay with this busy schedule, you know, I keep pulling him, ki yahan chalo, wahan chalo. So, thank you so much, sir, for coming. Thank you. So, very good evening, everyone. I hope everyone is present mentally and physically over here, right? Good. मैंने कम से कम 125 थेरेपियां सीखी हैं और उसमें से 46 वर्कशॉप में लेता हूँ और मेरा जो बेस्ट है जो कहते हैं ना जो सबसे ज़्यादा अच्छा मुझे सब्जेक्ट लगता है वो ये है मनी अबंडेंस मनी एंड स्पिरिचुअलिटी बिकॉज ये ऐसा सब्जेक्ट है जिसपे मैं दिल से काम करता हूँ बाकी सब सब्जेक्ट्स पे मैं दिमाग से काम करता हूँ इसमें फ़र्क होता है वो आज मैं कुछ 10 लॉज आपको बताऊँगा कि मनी को
लाइफ में लाने के लिए वो कौन से ऐसे 10 लॉज हैं जिनको अगर आप फॉलो करोगे तो आप कभी भी मनी की डेफिशिएंसी में नहीं रहोगे, कभी भी पुअर कंडीशन में नहीं आओगे, वो लॉज हम देखेंगे। सो चले देखते हैं अबाउट द सब्जेक्ट, मनी क्या है, कोई बता सकता है व्हाट इज द मनी? मीडियम ऑफ एक्सचेंज। मीडियम ऑफ एक्सचेंज वो क्यों आया? आफ्टर द बार्टर सिस्टम, क्योंकि पहले तो बार्टर सिस्टम था, है ना, लोग बर्तन कपड़े अनाज एक दूसरे को पहले देते थे, एक जमाना था, राइट? लेकिन उसके बाद ये मनी को आना पड़ा, क्या रीजन था? अगर नहीं आता तो क्या होता, कोई सोच सकता है? यस, दैट इज ट्रू। देखो सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है, मनी इज एन सिक्स्थ एलिमेंट, वी आर मेड अप ऑफ द फाइव एलिमेंट्स, वी आर मेड अप ऑफ अर्थ वाटर फायर एयर ईथर, हम पांच तत्वों से बने हैं और ये छठवां एलिमेंट ये ह्यूमन बींग ने बनाया, पांच एलिमेंट गॉड ने बनाया है। जब हम इस नेचर के पांच एलिमेंट को बैलेंस नहीं कर सके तो नेचर ने बाय डिफॉल्ट सिक्स्थ एलिमेंट को मैनिफेस्ट किया। आज पैसे के जरिए हम एक दूसरे को कहीं रिस्पेक्ट करते हैं, हाजी हाजी करते हैं, टॉलरेट करते हैं एक दूसरे को, am I right? आप सोचो अगर ये सिक्स्थ एलिमेंट नहीं होता तो मुझे नहीं लगता कि हमारे रिलेशनशिप अच्छे बनते, लेकिन उल्टा हो रहा है, हम पैसों के चक्कर में लोगों से झगड़े भी कर रहे हैं, लोगों के ताना तानी कर रहे हैं, लोगों की खींच रहे हैं, कोर्ट में केसेस कर रहे हैं, बहुत कुछ इश्यूज हम क्रिएट कर रहे हैं, मतलब ये कुछ सिनेरियो उल्टा ही हो गया कि मनी आया था रिश्ते बनाने के लिए, लेकिन आज तो देखते हैं कि पैसों के वजह से रिश्ते बिगड़ रहे हैं, राइट या रॉन्ग? मतलब फैमिली में रिश्ते बिगड़ रहे हैं, रिलेटिव्स में बिगड़ रहे हैं, सोसाइटी में बिगड़ रहे हैं, देश देशों में बिगड़ रहे हैं करके, राइट? ये ऐसा कंडीशन आया क्यों? क्योंकि जो लॉस थे मनी के वो हमने कभी जाने नहीं, समझे नहीं और हमने कभी फॉलो नहीं किया। बचपन में हमें माँ बाप कहते हैं पढ़ाई करो बेटा, पढ़ाई करोगे तो अच्छा जॉब मिलेगा, अच्छा कोई बिजनेस कर पाओगे, अच्छे पैसे कमाओगे, राइट? यही एक एंड डेस्टिनी हमारे दिमाग में डाल दिया गया कि भाई पैसा कमाना है, ये एंड टारगेट डाल दिया है। अब क्या होता है, पहले तो हम अपने फ्रेंड से कंपटीशन करते हैं, स्कूल में कॉलेज में उनसे कंपटीशन करते हैं, जैसे हम ग्रो हो जाते हैं हम अपने ही फैमिली मेंबर से कंपटीशन में आ जाते हैं, अपने भाई से, अपने चाचा अंकल आंटी इन लोगों के कंपटीशन में आ जाते हैं, और ये रफ्तार इतनी तेज हो जाती है कि एक टाइम आता है हम माँ बाप को भी साइड में रखते हुए कि आप अलग रहो, हमें अलग रहना है, हमें अपना करियर बनाना है, हमें बस किसी भी तरह से उस मुकाम उस मंजिल तक पहुँचना है, राइट? ऐसा ही होता है ना। फिर माँ बाप सोचते हैं यार मैं ये क्या हो गया, मैंने उसको उस पोजीशन पे पहुंचाने के लिए कितनी मेहनत की और अल्टीमेटली इसने ही मुझे साइड में रख दिया। आजकल के बच्चे अब्रॉड चले जाते हैं, कनाडा यूएस लंदन चले जाते हैं और माँ बाप यही रह जाते हैं, इंडिया पे रह जाते हैं। तो ये तो सोचा नहीं था माँ बाप ने, क्या यही सोचा था? नहीं सोचा था, दादा दादी को गाँव में रखते हैं, नेटिव में रखते हैं, अलग रह जाते हैं, राइट? आजकल जब लड़के लड़कियों के रिश्तों के लिए भी जब बात चलती है तो लड़कियों की कंडीशन होती है कि लड़का अगर अलग रहता है तो वो रिश्ते के लिए हाँ बोलती है, am I right? लड़का ये सोचता है कि लड़की अगर पैसे वाले घर की है तो वो एक्सेप्ट कर लेता है क्योंकि उसे पता है कि कहीं ना कहीं उसको बैकबोन में मनी का सपोर्ट चाहिए, इन लॉ से चाहिए। मतलब हर रिश्ते की दुनिया आज पैसा ही हो गया, राइट? क्या बात, स्कूल से लेके ट्यूशन क्लासेस कॉलेज एडमिशन हर जगह पैसा इतना चाहिए, बड़ी बड़ी अमाउंट चाहिए। हम लोग पहले के ज़माने में पैसे इकट्ठे करते थे और कोई चीज़ खरीदते थे, घर प्रॉपर्टी गाड़ी खरीदते थे। अब पहले खरीदते हैं फिर ईएमआई पे करते हैं, किस्तों में पे करते हैं, अब उल्टा हो गया सिनेरियो, समझ में आ रहा है कि नहीं? पहले 10-15 साल मेहनत करके कुछ इकट्ठा करने के बाद एक अपना मकान खरीदते थे, एक अपना घर खरीदते थे, आज 20 साल 25 साल ईएमआई पे करते हैं मकान के लिए, मीन्स पूरी लाइफ हमारी ईएमआई पे चलती है। ये आपने कभी नोट किया, पूरी लाइफ आपकी ईएमआई पे चलती है, मतलब पूरी लाइफ में एक ही टारगेट है, हर मंथ मुझे ईएमआई पे करना है और करते करते आपकी पूरी लाइफ निकल जाती है, पता ही नहीं चलता।
सो दिस इज और उसके वजह से स्ट्रेस बढ़ गया, टेंशन बढ़ गई, एंजाइटी बढ़ गई, डिप्रेशन बढ़ गया, सुसाइड के परसेंटेज बढ़ गए, रिलेशन ब्रेकअप्स बढ़ गए हैं, डिवोर्सेस बढ़ गए हैं, ये सब चीज सिर्फ पैसों के वजह से हो रहा है, राइट? मतलब कभी सोचा नहीं था कि ये पैसे ऐसे काम करेगा। अगर आप पीछे 40 साल पहले की लाइफ देखो, पैसा बिल्कुल नहीं था लोगों के पास, लेकिन सुकून बहुत था, लोग बहुत आराम से रहते थे, राइट? या मतलब महीने के मुझे लगता है 500,000 कमाते थे और बहुत सुकून से रहते थे। हम आज महीने के 50,000 से लाख दो लाख कमाते हैं, वो भी हमें कम पड़ रहे हैं, क्योंकि हमें चीजें भी ब्रांडेड चाहिए, हर चीज ब्रांडेड चाहिए, अपनी लाइफस्टाइल मेंटेन करने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए हमें वो ब्रांड चाहिए। अदरवाइज हमें भी साइकोलॉजिकली पता है, आप ब्रांडेड पहनो अनब्रांडेड पहनो कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन लोगों को दिखाना है, स्टेटस दिखाना है, और उस स्टेटस दिखाने के चक्कर में हम कितने आगे हो जाते हैं, कितने ईगोइस्टिक हो जाते हैं, कितने कॉम्पिटिटर हो जाते हैं, ये कभी हमने सोचा ही नहीं था, राइट? क्या बात, हर मोमेंट में हम एनालिटिक हो जाते हैं। पहले के जमाने में लोग एनालिटिक नहीं थे, इमोशनल थे, वो रिश्तेदारी को निभाते थे। शादियां अगर घर में होती थी तो 15 दिन एक एक महीने तक रिश्तेदारों को घर पे वो खाना खिलाते थे, राइट? करो एक एक महीने तक चलती थी। अभी तो कोर्ट मैरिज होता है, 2 घंटे पहले से बुलाते हैं या रिसेप्शन में बुलाते हैं और अलविदा कर देते हैं। सोचते यार इतने घंटे या इतने दिन कौन उनको रखेगा घर पे, कितना खर्चा हो जाए। मतलब पहले के लोग अबेंडेंस में थे, अभी के लोग रिच बनने की कोशिश करते हैं लेकिन बन नहीं पाने, क्योंकि रिचनेस का कोई डेफिनेशन नहीं होता, रिचनेस की कोई लिमिट नहीं होती, जितना आपको मिलता है उतना हमेशा कम लगता है, राइट? क्या ना, जितना भी मिलता है आपको लगता है अभी भी कम है, अभी भी कम है, और चाहिए और चाहिए और चाहिए और चाहिए, देयर इज नेवर एंडिंग स्टोरी, राइट? लेकिन पहले के जमाने में लोग कोई डिमांड ही नहीं करते थे, उन्हें पता था मुझे जितना भी चाहिए ना ऊपर वाला है, दे वर सरेंडर्ड टू द नेचर, दे वर सरेंडर्ड टू द गॉड, इसलिए हमेशा बरकत में रहते थे। मुझे याद है मेरे नाना जी का घर 400 स्क्वायर फीट का बॉम्बे में 22 लोग रहते थे और आराम से रह पाते थे। मेरी 7 मासियों की शादी, मेरे 3 मामाओं की शादी, उसके बाद उनके बच्चे हुए उनकी शादी, सिर्फ एक 1 BHK फ्लैट 400 स्क्वायर फीट के फ्लैट में हुआ। लेकिन आज उतने स्क्वायर फीट के फ्लैट में सिर्फ 2 ही लोग रहते हैं, ये फर्क हुआ कि नहीं? समझ में आ रहा कि नहीं? मतलब कहां हम पीछे छूट गए, कहां हमारे लोग पीछे छूट गए इस पैसे के चक्कर में, ये तो हमने कभी सोचा ही नहीं, राइट? मतलब अगर कोई मर भी जाता है, मरने के बाद भी हम सोचते हैं यार उसके शमशान पे जाएंगे कितना खर्चा होगा, कितना टाइम जाएगा, और हम उसमें भी कैलकुलेशन करते हैं, या मेरा बिजनेस टूटेगा या मेरी डील का क्या होगा, राइट? हर मोमेंट में वो मनी का कैलकुलेशन चलता है। तो आज हम क्या करेंगे, हाफ एन आवर के अंदर वो 10 लॉ अच्छे से समझ लेंगे, जो नियम है, जो मैंने पिछले 15 साल में 13 कंट्रियों में जाके मैंने रिसर्च किया है, वो 10 लॉज में आपको आज बताऊंगा। ये 10 लॉज आपको लिखने की जरूरत नहीं है, YouTube पे अवेलेबल है। 2012 में मैंने हेल्थ टॉक में ये टॉक दिया था और वो YouTube पे अवेलेबल है, डॉक्टर उदय शाह मनी एंड स्पिरिचुअलिटी, ये टाइप करोगे तो ये पूरा आपको टॉक आ जाएगा। अभी सिर्फ आपको ध्यान से सुनना है कि ये 10 लॉज क्या है। ओके एवरीवन रेडी, लेट अस स्टार्ट। द फर्स्ट लॉ से इफ यू आर अलाइन विद द नेचर यू आर इन अबेंडेंस। व्हाट दैट मीन, इसका मतलब है कुदरत की जितनी भी क्रिएशन है अगर आप उसके साथ हो तो आप अबेंडेंस में हो, और अगर आप कुदरत के साथ नहीं हो, नेचर के साथ नहीं हो, तो आपका नेचर बिगड़ जाएगा। सो नेचर इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम देखते हैं इस झाड़ के पत्ते गिरते हैं, फिर नए पत्ते आते हैं, फल गिरते हैं, नए फल आते हैं, समझ में कि नहीं? कभी आपने किसी भी पेड़ को मेहनत करते हुए देखा है? हैव यू सीन, देहरादून में, ऋषिकेश में, कहीं पे भी जाओ, कोई पेड़ पौधे कभी मेहनत नहीं करते, वो अपने हिसाब से उगते हैं, सूखते हैं, फिर उगते हैं। नेचर है, हम मरने से डरते हैं इसलिए हम तेज भागना चाहते हैं, हमें लगता है यार कल नहीं रहेगा तो जो भी है आज कर लो, आज कमा लो,
आज इकट्ठे कर लो, आज बैंक बैलेंस बढ़ा दो, ये इनसिक्योरिटी आ गई है, ये फियर आ गया। क्यों? क्योंकि हम नेचर के साथ नहीं है। पहले के जमाने में लोग नेचर के साथ रहते थे, सुबह उठते थे ब्रह्म मुहूर्त में 3, 3:30, 4 बजे उठते थे, अपने पूजा पाठ धार्मिक क्रियाएं करते थे, खेतों में जाते थे और पूरा दिन काम करते थे, 5-6 बजे सूर्यास्त के वक्त वापस लौट आते थे और उसके बाद कुछ खाने के बाद भजन कीर्तन करते थे और सब लोग मिलकर सत्संग करते थे और सो जाते थे। कितना सुकून वाला लाइफ था वो, समझ में कि नहीं? कोई मोबाइल नहीं, कोई कुछ नहीं, कोई गैजेट्स नहीं, कोई कंप्यूटर कुछ भी नहीं था, इवन एजुकेशन भी नहीं था, लेकिन तो भी लोग सुकून से रहते थे बिकॉज दे आर विद द नेचर एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो आज के बाद सबसे पहला कदम आपको क्या उठाना है, रोज दिन में 10 मिनट आपको नेचर के साथ टाइम स्पेंड करना है, समझने के लिए आप वॉकिंग करो या जॉगिंग करो, कुछ भी करो, या गार्डन में सिर्फ खाली बैठो, पत्तों के साथ बात करो, पेड़ पौधों के साथ बात करो, सूरज को देखो या रात को चंद्रमा को देखो या ये सारे क्रिएशंस को देखो, हवा को, ये जो भी आपको 5 एलिमेंट गिफ्ट में मिला है उसके साथ आप बातें करो, तो आपको समझ में आएगा यू आर रियली सो मच इन अबंडेंस। समझ में आ गया कि नहीं? आपको अलाइन होना है, आपको ट्यूनिंग होना है, नेचर के साथ आपकी ट्यूनिंग होनी चाहिए। अगर ट्यूनिंग नहीं है तो स्ट्रगल है, सफरिंग है, स्ट्रेस है, टेंशन है, स्ट्रेन है, और अगर ट्यूनिंग है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे बच्चा होता है ना 1 साल का 2 साल का, वो पेरेंट्स की ट्यूनिंग में रहता है, नहीं मांगने पे भी उसको सब कुछ मिलता है, मिलता है कि नहीं? हम महंगे से महंगा खिलौना लेके आते हैं, महंगे से महंगे कपड़े लेके आते हैं, उसके लिए क्यों लेके आते हैं? बिकॉज ही सरेंडर टू द पेरेंट्स। तो फर्स्ट लॉ से सरेंडर टू द नेचर, नेचर को पता है कौन से वक्त आपको किस चीज की जरूरत है, वो उस वक्त लाके देगा। यू डोंट हैव टू बी अ बेकर। हमने सीक्रेट मूवी देखी है, देखिए कि नहीं? उसमें माइंड लेवल पे कहा जाता है आस्क, आस्क माइंड लेवल पे, लेकिन सोल लेवल पे आस्क नहीं होता है। यू आर जस्ट इन अवेयरनेस, आपको समय समय पे चीजें मिलती जाएगी, आपको मांगने की भी जरूरत नहीं है। नेचर नोज, माँ बाप को पता होता है मेरा बच्चा अब 1.5 साल का है, अब उसको क्या चाहिए, 2 साल का है तो अब उसको क्या चाहिए, 3 साल का है तो अब क्या चाहिए, वो सब कुछ लाके देते हैं, महंगी से महंगी चीज। सो इज इट क्लियर? फर्स्ट लॉ टू बी विद द नेचर, दिस इज वेरी ब्यूटीफुल लॉ। द सेकेंड लॉ से द लॉ ऑफ फ्लो। अब क्या है, ये इलेक्ट्रिसिटी है, क्यों है? क्योंकि करंट है। ये माइक चल रहा है क्योंकि करंट है, प्रोजेक्टर चल रहा है क्योंकि करंट है। मान लो अगर यहां करंट बंद हो जाएगा तो क्या होगा? माइक चलेगा नहीं, प्रोजेक्टर नहीं चलेगा। मनी इज करेंसी, करेंसी इज अ करंट, करंट को फ्लो होने दो, उसको कहीं पकड़ के मत रखो। समझ में आ रहा है कि नहीं? आपने कभी इलेक्ट्रिकल वायर को पकड़ा है गलती से तो क्या हुआ? करंट लगा, झटके आएगा। समझ में आया कि नहीं? इसलिए हम कहते हैं ना लक्ष्मी चंचल है, आज एक के पास है कल दूसरे के पास होगी, इसलिए इसका नाम करंसी है। किसी को पकड़ने की कोशिश मत करो। मैं लोगों को कहता हूँ कि आप FDs करते हो या इन्वेस्टमेंट इन प्रॉपर्टी करते हो या गोल्ड खरीदते हो, उसमें कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन फियर के साथ इन्वेस्टमेंट मत करो। समझ में कि नहीं? अपनी सोच क्या रखो, मेरे पास बहुत है, चलो मैं इसमें पैसे डालता हूं, ये मत सोच के रखो कि कल ये नहीं रहेगा तो इसलिए आज मैं बचा के रखता हूं। जब नोटबंदी हुई थी तो कितने लोगों के पैसे ऐसे फंस गए क्योंकि कितने सालों से पकड़ के रखे थे ना। फीमेल्स नॉर्मली रक्षाबंधन के पैसे पकड़ के रखती है, वाइफ हस्बैंड के छुपा छुपा के पैसे बचा के रखती है कि नहीं? बच्चे भी छुपा के किधर पिग्गी बैंक में रखते हैं। तो ये क्या होता है, होल्डिंग द मनी इज अगेंस्ट द लॉ ऑफ द नेचर। एम आई राइट? ट्राई टू गिव इट, जितना दोगे ना वो वापस फ्लो होगा, इतना दोगे फिर वापस फ्लो होगा। पकड़ने की कोशिश मत करो, डोंट हैव अ फियर ऑफ मनी। नहीं पकड़ो यार, कल क्या होगा, बुरा समय आएगा। तो हम जितने भी इंश्योरेंस करते हैं, लाइफ इंश्योरेंस करते हैं, जितने भी इंश्योरेंस करते हैं, ये फियर और इनसिक्योरिटी के साथ करते कि कल हम नहीं रहेंगे तो ये काम तो आएगा। मतलब अगर 15 साल 20 साल 25 साल की आपकी इंश्योरेंस है, हर मंथ आप जो प्रीमियम पे कर रहे हो, ये दिमाग में रख के कर रहे हो कि कल नहीं रहेगा तो। और सही में ऐसा होता है,
कल अगर कुछ हो जाता था तो चलो अच्छा हो हमने पैसे बचा के रखे इंश्योरेंस किए, मतलब ये मैनिफेस्टेशन है, जो भी फियर के साथ आप मनी को होल्ड करते हो कल आपको वो सिचुएशन क्रिएट करने ही वाला है, ये 101% है, am I right? मैंने फॉरेन में देखा है कि स्पेशली मैं यूएस की बात करता हूँ या यूरोप की बात करता हूँ, बच्चे 7th स्टैंडर्ड में हो जाते हैं ना उसके बाद माँ बाप उसको छोड़ देते हैं, जाकू अभी अपनी जिंदगी जिए। इंडिया में ऐसा नहीं होता है, इंडिया में इवन अगर वो सीनियर सिटीजन हो जाते हैं मतलब वो रिटायर भी हो जाते हैं तो भी अपने बच्चे बहुओं को पकड़ के रखते हैं, पोते पोतियों को पकड़ के रखते हैं, यार तू रह, तू ही तो मेरा सहारा है, तू नहीं रहेगा तो मेरी लाइफ कैसी रहेगी। सी दिस इज होल्डिंग, समझ में कि नहीं, हम ऑब्जेक्ट को होल्ड करते हैं, सब्जेक्ट को होल्ड करते हैं, सब्जेक्ट इज इमोशन, ऑब्जेक्ट इज पर्सन एंड क्लटर। जो घर में हम क्लटर जमा करते हैं ना, आप साफ सफाई करते हो तो पता चलता ना, अरे यार कितने सालों से ऐसा ही पड़ा हुआ है ये कूड़ा कचरा, फिर माँ कहती अरे नहीं नहीं रख बेटा रख कभी भी काम आएगा, हम कहते यार 2 साल से तो काम नहीं, अरे रख रख तुझे क्या पता कभी भी काम आएगा, तो माले भर के रखते हैं, गैलरी भर के रखते हैं, समझ के नहीं, बेड के नीचे क्या क्या बकर सबकी, तो ये वास्तु के अगेंस्ट है। मैंने PhD किया वास्तु में, तो फर्स्ट लॉ इन वास्तु रिमूव द क्लटर, एंड क्लटर फ्रॉम द हाउस क्लटर फ्रॉम द माइंड, दिमाग से अनवांटेड चीजों को निकालो, उसको फ्लो होने दो, समझने के नहीं। तो जब हम दिवाली होती है या दशहरा होती है हम चीजों को बाहर निकालते हैं तो लक्ष्मी माता हमारे घर में आती है, इज इट राइट? समझने के नहीं, कहीं आपने स्पेस क्रिएट किया तो ही कुछ आप रख पाओगे कि नहीं। अभी फॉर एग्जाम्पल ये मोबाइल है 16 GB है, 32 GB है, 64 GB है, अब ज्यादा जीबी का खरीदते हैं लेकिन फिर एक टाइम आता है फुल हो जाता है, फिर इसको डिलीट करते हैं, फिर स्पेस क्रिएट होती है, फिर कुछ नया स्टोर करते हैं, फिर होल्ड करके रखते हैं, फिर ये ब्लॉक हो जाता है। तो इसी तरह से गलती से भी मनी को ब्लॉक मत करना, अगर आपके बैंक्स के जो भी अकाउंट्स है ना उसमें स्टैग्नेशन क्रिएट मत करो कि 1 साल 2 साल आप ट्रांजेक्शन ही नहीं कर रहे हो, पैसे उतने के उतने पड़े, ऐसे मत करना। आप उसको पैसे निकालो चाहे तो फिर डिपॉजिट कर दो लेकिन उसको स्टैग्नेट मत करो। अभी पता है बैंक का रूल आया है कि अगर आपका ट्रांजेक्शन कुछ समय तक नहीं होता तो वो अकाउंट को फ्रीज करते हैं, आया कि नहीं? इवन मोबाइल के नंबर का भी ये रूल आया है कि अगर कोई आप नंबर को यूज नहीं करते हो तो कुछ टाइम के बाद आपका नंबर भी ब्लॉक हो जाता है, am I right? So this second law is very important, let it flow, is it okay? तो जो भी है कहीं कहीं आपके पुराने पैसे हैं ये वो है उसको पकड़ के मत रखो, बिकॉज इट इज द 6th एलिमेंट, ये एनर्जी है, आपने जो भी पकड़ा है या आपने यहाँ ब्लॉक क्रिएट किया है, जो भी घर में पकड़ा है वो ब्लॉक किया है, पर्सन को पकड़ा है तो यहाँ बॉडी में ब्लॉक किया है, तो जैसे आपने पर्सन को छोड़ दिया ये ब्लॉक निकल गया, तो एक मेरिडियन फ्लो हो जाता है, एक नाड़ी खुल जाती है, चक्रस खुल जाते हैं आपके, इज इट ओके? नाउ द थर्ड लॉ, द लॉ ऑफ मनी एंड डिस्टेंस, ये थोड़ा अजीब सा लॉ है। हम बचपन से अपने रिलीजियस गुरुओं को फॉलो करते हैं, राइट या रॉन्ग? आपके सभी के कोई ना कोई गुरु होंगे, आई डोंट वांट टू पॉइंट एनी वन नेम, लेकिन मैं कहता हूँ कि गुरु क्या करते हैं, कहते हैं बेटा पैसा ना सबसे बड़ा प्रॉब्लम वाला है, सबसे बड़ी जड़ है, उससे तो बेटा जितना दूर रहियो ना अच्छा है, कहते ना ऐसे, है ना, पैसे रिश्ते बिगाड़ता है, पैसों की वजह से ये होता है, पैसों की वजह से वो होता है। हम मंदिर में भी जाते हैं, आरती भी करते हैं तो पैसा रखते हैं, हम किसी को देते नहीं है, कोई हाथ में नहीं लेता, वो कहते हैं बेटा पेटी में डाल दे मुझे मत दे। तो हमने बचपन से क्या देखा है, डिस्टेंस ऑफ द मनी, पैसे को दूर रखो। अब कॉन्शियस माइंड प्लान बनाता है, विशलिस्ट गोल चार्ट बनाता है पैसे को अट्रैक्ट करने के लिए, और सबकॉन्शियस माइंड अपनी उस बिलीफ सिस्टम से बैठा हुआ है कि पैसे से दूर रहना ही बेटर है, पैसा जितना आएगा ना प्रॉब्लम ज्यादा आएगा, दारू सिगरेट छट्टे की आदत लग जाएगी, राइट या रॉन्ग? मतलब गुरु कहते हैं अगर तुझे मोक्ष और निर्वाण चाहिए ना तो बुद्धा और महावीर ने जैसे बड़े बंगले पैसे सब कुछ छोड़ा तब उनको मिला, तुझे भी ये सब छोड़ना होगा तब तू आगे जा पाएगा। तो हमारे सबकॉन्शियस में क्या डाला है, क्या डाला है, बी अवे फ्रॉम द मनी, बी अवे फ्रॉम मटेरियल डिजायर्स, राइट या रॉन्ग? तो हमारा सबकॉन्शियस में टू बी अवे, लेकिन अब्रॉड में मैंने देखा ऐसा नहीं है, उनका कॉन्शियस माइंड को जो चाहिए सबकॉन्शियस माइंड को भी वो चाहिए, इसलिए लॉ ऑफ अट्रैक्शन वहां सही में अच्छे से काम करता, इंडिया में काम नहीं करता,
इंडिया में उल्टा ही चल रहा है। हम सोचते यार मैंने तो यार बीएमडब्ल्यू मांगा, यहाँ तो ये बाईसाइकिल मेरे घर पे आ गया, क्योंकि अंदर क्या था बीएमडब्ल्यू की एवरेज कितनी कम है, मैंने फ्रेंड से सुना है मेंटेनेंस बहुत महंगी है, तो अट्रैक्ट क्या होगा, बाईसाइकिल ही होगी, ना पेट्रोल डालो ना मेंटेनेंस है, समझ में आ रहा है कि नहीं। तो ये चीज ध्यान में रखना कि हमारे सबकॉन्शियस इज ओवरलोडेड विद रॉन्ग बिलीफ सिस्टम एंड दैट यू हैव टू रिमूव इट। आप घर पे जाके ना, जब एक्चुअली मैं वर्कशॉप लेता हूँ मनी अबंडेंस का, तब मैं उनसे ये पूरा होमवर्क करवाता हूँ, मैं लिखवाता हूँ कि आपकी मनी के ऊपर बिलीफ सिस्टम क्या है, तो आप बिलीव नहीं करोगे एंड ऑफ द सेशन वो लोग इतनी बुरी बुरी चीजें मनी के ऊपर लिखते हैं, बुरे बुरे एक्सपीरियंसेस लिखते हैं, अरे मेरे चाचा चाची में, मेरे पापा और चाचा में झगड़ा हो गया मनी के वजह से, मेरी बुआ की डिवोर्स हो गई मनी के वजह से, ये सब चीजें लिखी हुई आती हैं। तो इससे तो जितना दूर रहो ना बेटर है करके, समझ में आ रहा है कि नहीं। हमारे एंड डेस्टिनेशन में जो निर्वाणा मोक्ष डाला हुआ है ना हमारे गुरुओं ने, ये पैसों से हमें दूर रखता है। तो पहले बात तो बी वेरी क्लियर, यू वॉन्ट टू अर्न और यू डोंट वॉन्ट टू अर्न, यू वॉन्ट मनी और यू डोंट वॉन्ट मनी, पहले तो ये बात क्लियर कर दो, समझ में आ रहा है कि नहीं। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ द फोर्थ लॉ इज द स्पिरिचुअल लॉ ऑफ सप्लाई एंड डिमांड। इसका मतलब क्या है, वॉट इज द मीनिंग ऑफ डिमांड एंड सप्लाई? यस, बहुत क्लियरली याद है, हाउ मच वी गिव वैल्यू टू अवर सर्विसेज नॉलेज प्रोडक्ट। आजकल क्या होता है, महंगी से महंगी चीजें हम खरीदते हैं दुकान से, और अगर ये बिगड़ जाती है तो वो क्या करते हैं, क्या करते हैं, हमें कस्टमर केयर का नंबर देते हैं और कहते हैं कस्टमर केयर को फोन करो। कस्टमर केयर को फोन किया, वो हमें कोई एक कंप्लेन नंबर देता है और वो कहता है वहां फलाना एक सर्विस सेंटर है, वहां जाके आप जमा कराओ। मतलब जिससे हमने खरीदा वो आदमी सर्विस नहीं दे रहा है। पहले ऐसे नहीं था, दुकान वाला खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता था, नहीं कह रहा वो कहता था नहीं आई एम रिस्पॉन्सिबल बिकॉज इसका मैंने प्रॉफिट लिया है, इससे मैंने बिजनेस किया है, तो अगर आपका कुछ भी प्रॉब्लम होगा मैं ही आपको सर्विस दूंगा। लेकिन वेस्टर्न कंट्री वालों ने क्या किया, उन्होंने कॉल सेंटर ओपन कर दिया, या आपको कॉल सेंटर का नंबर दिया जाता है और उससे सिखाया जाता है, अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें करो क्लाइंट से, सर्विस नहीं मिलती, बातें बहुत अच्छी करते वो लोग, समझ में आ रहा है कि नहीं। तो हमारा धीरे धीरे विश्वास उठता है, ये प्रोडक्ट से विश्वास उठ जाता है, वो दुकानदार से विश्वास उठ जाता है, दूसरी बार हम उस दुकान में नहीं जाते यार, ये क्या बिगड़ने के बाद हमें खड़ा भी नहीं रखता है, लेते वक्त तो पूरे पैसे ले लिए, राइट या रॉन्ग? तो एक चीज ध्यान में रखना, आप जो कुछ भी करते हो, जो भी आप जॉब करते हो, बिजनेस करते हो, या इवन इफ यू आर हाउस वाइफ, ट्राई टू गिव 100% सर्विस, एंड व्हेन यू गिव 100% सर्विस you will be in abundance, and if you don't give, you're not going to get it. समझ में आ रहा है कि नहीं? आज मैं सुबह में जब आर्मी में मैं टॉक दे रहा था 450 जवानों को, तो मैंने क्लियर कट बताया कि आपको इंडिया की जो गवर्नमेंट पैसा देती है वो प्रोटेक्शन करने के लिए देती है, दुश्मनों को खत्म करने के लिए पैसे नहीं देती, समझ में आ रहा है? तो जब आप अपने 125 करोड़ के लोगों को आप प्रोटेक्ट करोगे, तो समझ लो आपकी जो सैलरी आप कमा रहे हो इससे आप 100% वाइट मनी समझो, लेकिन अगर आपने वो करने में नाकामयाब रहे तो आपकी सैलरी ब्लैक मनी हो गई। हैव यू गॉट माय पॉइंट, समझ में? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है फोर्थ लॉ, कि आप जो कुछ भी देते हो, अगर आप ट्यूशंस लेते हो या आप अपने बच्चों को ग्रो करते हो या जो भी करते हो, आप 100% दो। You should give them 100% your time, energy, then you will get 100% money. समझ में आ गई? अगर आपने time कम दिया, energy कम दी और पैसा पूरा लिया, तो ये black money होगा। ये money आपके घर में negativity लेके आएगा। Is it clear? है ना? हम काफी बार नहीं कहते सर हाथ लगाने का इतना पैसा ले लिया लेकिन फायदा तो हुआ नहीं, फिर भले वो डॉक्टर है या वो अपना आईटी प्रोफेशन वाला या कोई भी है, हम ऐसे कहते हैं, गालियां देते हैं बिकॉज उसने सर्विस अच्छी नहीं दी। सो ये फोर्थ लॉ बहुत सभी के लिए इम्पोर्टेंट है कि आप जो कुछ भी करते हो गिव 100%, इज इट ओके? तो आपका वो पैसा अबंडेंस वाला है, नहीं तो ये पैसा ही आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, इज इट ओके? नाउ व्हाट इज द फिफ्थ लॉ? द फिफ्थ लॉ से द मनी ऑफ कॉन्सेंट्रेशन क्रिएट। अब देखो क्या है, मैंने आपको पहले ही बताया, जैसे हमारे अंदर एटॉमिक मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन्स है, पैसा भी
भी एक एनर्जी फॉर्म में है, हमने पैसों का भी ऑरा करके देखा है, मैंने डॉलर का भी ऑरा किया है, दिरहम का भी ऑरा किया है, जितने भी कंट्री की करेंसीज है उसका मैंने ऑरा करके देखा है, तो उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स मुझे दिखाई दिए हैं। अब आप समझो अगर आपका ऑरा वीक है तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को अट्रैक्ट नहीं करोगे, और अगर आपका ऑरा स्ट्रांग है तो आप आराम से अट्रैक्ट कर पाओगे, राइट या रॉन्ग? कैन एनीवन गिव मी द एग्जांपल, व्हिच इज द बेस्ट एग्जांपल? आप देखते हो कि मंदिरों में कभी पैसों की कमी नहीं होती, स्पिरिचुअल गुरुओं के पास आश्रमों में कभी पैसों की कमी नहीं होती, आपने देखा ये, तिरुपति जाओ, वैष्णो देवी जाओ, सिद्धिविनायक जाओ, या ऐसे कोई भी जगहों पे जाओ, तीर्थ स्थानों पे जाओ, है कि नहीं, जैन के तीर्थ स्थानों पे जाओ, क्यों पैसों की कमी नहीं होती? क्योंकि वहां पे एनर्जी बहुत स्ट्रांग है। ब्रह्म कुमारी के 8,500 सेंटर चलते हैं, आर्ट ऑफ लिविंग के इतने सारे सेंटर चलते हैं, ईशा फाउंडेशन इतना चलता है, क्यों? क्योंकि ये जो गुरु होते हैं ना, या ये जो मूर्तियां होती हैं जिनके प्राण प्रतिष्ठा करते हैं ये लोग, उसमें ये बहुत स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी क्रिएट करते हैं, बाय डिफॉल्ट लोग अट्रैक्ट होते हैं वहां जाने के बाद, गोल्ड डोनेट करते हैं, पैसा डोनेट करते हैं, अपने घर के सर्वेंट को नहीं देंगे लेकिन वहां जाके कितना तोला सोना डाल के आएंगे, राइट? ये क्यों होता है? बिकॉज दे हैव एनर्जी। आपके पास आज एनर्जी ही नहीं है तो पैसा आएगा कहां से? पहले एनर्जी को जनरेट करो अपने अंदर, उसके बाद पैसा देखो कैसे आपके पीछे पीछे आता है। अभी आप पैसों को खींचने की कोशिश करते हो, एनर्जी नहीं है तो पैसा आपसे दूर भागता है, समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये जितने भी संत साधु है ना, ये लोग कितने जन्मों में ध्यान तपस्या साधना समाधियां इन्होंने की है, तब जाके वो एनर्जी जनरेट की है कि कितने जन्मों तक अब उनको पैसों का कभी प्रॉब्लम नहीं आने वाले, कोई रिसेशन नहीं होने वाला उनके पास। उल्टे का जब रिसेशन आता है वहां पे लोग ज्यादा पैसे देते हैं, राइट? सो ये पहला आपको समझना पड़ेगा, फिफ्थ लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले हमारे अंदर एनर्जी क्रिएट करो, हमारे चक्रस को बैलेंस करो। हमारा ऑरा नॉर्मली 6 to 8 feet होता है, लेकिन मैंने ये रिसर्च में देखा है जिसका भी 15 feet से ज्यादा ऑरा हो जाता है, पॉजिटिव ऑरा, उसको पैसा इजीली आता है, उसको सब सुख सुविधाएं मिल जाती है, वो कहीं पे भी जाते हैं उसको रहना खाना पीना सब कुछ अरेंज हो जाता है ऑटोमेटिकली। क्यों? क्योंकि ऑरा इतना अच्छा है, उसको कहीं पैसे खर्च नहीं करने पड़ते। एंड वी आर स्ट्रगलिंग कि भाई यार कोई मुझे रिसीव करने आए, कोई नहीं आएगा, बेचारा ऑटो वाला भी लूट के चला जाएगा, आपका ऑरा इतना डिस्टर्ब है, कोई रिश्तेदार कोई फ्रेंड नहीं आएगा, बोले यार छोड़ यार, वो आएगा खुद अपने हिसाब से। सी दिस इज द डिफरेंस, राइट या रॉन्ग? अपने तो गुरु आते हैं एयरपोर्ट पे, हम सत्संग के लिए बैठ जाते हैं, वो एयरपोर्ट वाला सोचते हैं कौन बनता है यार इतने लोग इकट्ठे हो गए इसके लिए, क्योंकि ऑरा ऐसा है उसका, राइट? सो दिस फिफ्थ लॉ इज वेरी इंपॉर्टेंट। फर्स्ट यू नीड टू मेडिटेट, योगा करो, हीलिंग करो, अपने ऑरा को एक्सपांड करो। नाउ द सिक्स्थ लॉ से द लॉ ऑफ इन्वोकेशन। अब देखो कितनी अजीब सी बात है कि हमें कुछ भी चाहिए होता है हम भगवान से मांगते हैं, राइट? लेकिन कभी आपने सोचा है कि आप डायरेक्ट भी पैसा मांग सकते हो, मनी को भी इन्वोक कर सकते हो, डायरेक्ट बोल सकते हो हे 50 lakh के देवता मैं तुम्हें इन्वोक करता हूं, हाँ क्यों नहीं कर सकते? वो भी तो भगवान है। हम बोलते हैं ना भाई पैसा खुदा नहीं लेकिन खुदा से कम नहीं है, कहते कि नहीं? तो रिस्पेक्ट करो, ये मत समझो कि भाई मैं लक्ष्मी को इन्वोक करूंगा तब पैसा मेरे पास, कुबेर को करना तो मेरे पास आए, डायरेक्ट भी मनी को इन्वोक कर सकते हो। क्यों? क्योंकि उसमें भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एनर्जी है, तो कर सकते कि नहीं? जब आप पत्थर की मूर्तियों को प्रे कर सकते हैं, पैसा तो लाइव गॉड है, कहां पे भी जाता है सामने वाले के चेहरे पे स्माइल आ जाता है, है ना? तो जब आप किसको देते हो तो वो स्माइल करता है और आप रोते हो, वापस लेके गया पैसा, लेकिन जब आपके पास आते तो आप स्माइल करते हो। तो मैं ये लॉ के वक्त कहता हूं कि हमेशा जितना भी पर मंथ आपको चाहिए या पर ईयर आपको चाहिए, आप उतना मनी को इन्वोक करो, 101% मैं कहता हूं वो पैसा इतना आपके पास आ जाएगा, या लिख के रखो या एक्सपेरिमेंट करके रखना, समझ में आ रहा है कि नहीं? सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, इन्वोक द मनी।
Right? This is important. ये हमारे इंडिया के कल्चर में है कि लक्ष्मी को कुबेर को इन्वोक करते हैं. फॉरेन में तो ऐसा कोई लक्ष्मी नहीं है, कोई कुबेर नहीं है, तो भी पैसा तो मिलता है ना उनको, क्योंकि वो डायरेक्ट मनी को इन्वोक करते हैं. वो डिमांड करते हैं, आई नीड सो एंड सो डॉलर फॉर माई सर्विसेज, फॉर माई जॉब, और सही में उनको इतना मिलता है. सो दिस इज कॉल्ड वन टू वन डायरेक्ट कनेक्शन विद द मनी. Am I right? So this is very important. Now the seventh law says the law of money and ego. देखो problem क्या है? Success में ego आता है और failure में हम लोगों को blame करते हैं. करते कि नहीं? कोई भी अच्छा program हुआ कहते देखा मेरे वजह से हुआ, और बुरा हुआ तो कहते यार ये इसके वजह से नजर लग गई यहाँ से, जब से आया ये ऐसा ही हो रहा है. Never do that. हमेशा credit देना है. Give the credit to money. कैसे मैं आपको बता रहा हूं कि सपोज मुझे यहां से कहीं पे एक किलोमीटर कहीं जाना है और मैं टैक्सी करता हूं, और मैंने टैक्सी वाले को कितना पे किया, 100 रुपीज पे किया, तो मैं मनी को क्या कहूंगा, तेरे ये 100 रुपए के वजह से आज मैं 4 लाख की गाड़ी में बैठ पाया. 4 लाख की गाड़ी 100 रुपीज के वजह से, देखो आई एम सो मच रिच. आपने कभी ये चीज सोचा है? समझ में? आप ये 500 रुपए का बिल पे करते हो मोबाइल का, लेकिन आपकी सारी फैमिली, सोसाइटी वाले, आपके रिलेटिव, आपके फ्रेंड सर्कल सिक्योर्ड है ओनली बिकॉज ऑफ दिस 500 रुपीज. एम आई राइट? 200 करोड़ की कंपनी इन्वेस्ट कर चुकी है आपकी ये 500 रुपए की सर्विस के वजह से, और 600 रुपए बिल आता है, आप जाके कंप्लेंट FIR दर्ज करते हो, सारा लूटने के लिए बैठ गया है. राइट या रॉन्ग? 24/7 आपको सर्विस मिलती है, आप मैसेजेस करते हो, व्हाट्सएप करते हो, मैं यहाँ पहुंचा वहां पहुंचा, मतलब कितनी आपको 500 रुपए में सुविधाएं मिल रही है. 20,000 लोग काम कर रहे हैं सैटेलाइट टावर के नेटवर्क के लिए, और आप कितने मतलब रिच हो. आपको लगता है यार मैं ही पूरी दुनिया में अकेला काम कर रहा हूँ, मेरे लिए तो कोई काम ही नहीं कर रहा. अरे 20,000 लोग तो सिर्फ एक मोबाइल का सर्विस के लिए काम कर रहे हैं. आप सोचो बाकी चीजों के लिए कितने लोग आपके लिए काम कर रहे हैं. वाटर सप्लाई, इलेक्ट्रिकल सप्लाई काम कर रहे हैं कि नहीं आपके लिए. आप 7 रुपए की चाय पीते हो, आपने कभी सोचा है कि 7 रुपए की चाय जो आप दुकान में बाहर कहीं पीते हो, 10 रुपए की चाय पीते हो, उसमें शक्कर कहाँ से आई, दूध कहाँ से आया, पानी कहाँ से आई, चीनी पर चाय पत्ती कहाँ से आई, कितने लोगों ने मेहनत किया और आपको एक कप में 10 रुपए में चाय पीते हो. डोंट यू थिंक यू आर अ रिच? तो जब भी मैं ये चाय पीता हूँ या मैं कभी भी लंच लेता हूँ होटल में, मैं शुक्रगुजार करता हूँ कि कितने लोगों ने मेहनत किया मुझे ये सर्विस देने के लिए. तो वी शुड नॉट हैव ईगो, मेरे पास पैसा था इसलिए आज मैं लंच कर पा रहा हूँ 5 स्टार में, या मैं ऑटो में बैठ पाया. इट्स नॉट दैट. यू हैव टू बी ग्रैटिट्यूड टू एवरीवन, सबका शुक्रगुजार, मतलब वो एग्रीकल्चर फार्म से लेके ट्रांसपोर्टेशन, होलसेल, रिटेलर, कितने लोगों ने वो चीज संभाली है आपको इतना देने के लिए. तो डोंट यू थिंक यू शुड बी थैंकफुल टू एवरीवन? टेल मी. लेकिन कभी सोचा है हमने ऐसा? कुछ नहीं मिलता उसकी कंप्लेन करते हैं, कुछ मिलता है उसके लिए हम कभी थैंकफुल नहीं होते. राइट? सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, द सेवेंथ लॉ. द एथ लॉ से द लॉ ऑफ गिविंग एंड रिसीविंग. काफी लोग हैं ना अच्छे रिसीवर नहीं होते. नहीं नहीं नहीं, नहीं मैं तो वैसे भी बेकार आदमी हूँ, तो क्या मुझे थैंक्सफुल रहे हैं. दिस इज इंफीरियर कॉम्प्लेक्स. और काफी लोग हैं ना थैंकफुल नहीं होते, कभी ग्रैटिट्यूड नहीं होते किसी के लिए भी. बोलते ठीक है ना, कौन सा बड़ा एहसान किया, जैसे हम घर के मेंबर को टेक फॉर ग्रांटेड, ठीक है ना खाना बनाया तुझे तो रखा ही इसके लिए ना, देखो ऐसे करते हैं. राइट? सो व्हेन यू टेक फॉर ग्रांटेड योर सर्विसेज फ्रॉम अदर पीपल विल टेक यू फॉर ग्रांटेड योरसेल्फ. आप किसकी कदर करोगे तो लोग आपकी कदर करेंगे. अगर आपने किसी की कदर नहीं की तो लोग आपकी कदर क्यों करेंगे? तो अप्रिसिएशन लो और अप्रिशिएट करो, ग्रैटिफिकेशन लो और ग्रैटिट्यूड करो किसी के लिए, शुक्रगुजार बनो किसी के लिए. तो ये लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है कि जैसे हम बच्चे को किसी तारीफ करते तो बच्चे को कितना अच्छा लगता है, अरे वाह बेटा तुमने कितनी अच्छी ड्राइंग की, हाँ ना, तो उसको ऐसा नहीं लगता मैं 2 घंटा बैठा और मैंने मेहनत की, आपके एक चीज ने उसके चेहरे पे मुस्कान लाई, दूसरी बार फिर से ड्राइंग करने के लिए बैठ जाएगा, वो पढ़ाई करने के लिए बैठ जाएगा. लेकिन आप उसको डांटे ये क्या ड्राइंग किया, ये इधर ऐसे थोड़ी गलत होता है, वो बेचारा सोचता है यार इतनी मेहनत की और मामा ने ऐसे ही बोल दिया, कोई देख भी नहीं रहा मेरी ड्राइंग को, बुरा लगता है कि नहीं? ये मामले में फॉरेनर्स बहुत अच्छे हैं,
हर चीज का वो शुक्रगुजार करते हैं. दे आर ऑलवेज थैंकफुल नेचर फॉर एवरीथिंग. समझ में कि नहीं? दे डोंट टेक फॉर ग्रांटेड एनीवन. मतलब वो किसी भी सिक्योरिटी गार्ड या कोई भी रहता है उस बंदे को वो बहुत रिस्पेक्ट देते हैं. हम इंडियंस लोग ना रिस्पेक्ट देते भी नहीं है, और कोई रिस्पेक्ट देता है तो कुछ तो झोल है इसका, आज कुछ तो दाल में खा रहा है ऐसे सोचते. अरे यार बेचारा आपको रिस्पेक्ट दे रहा है, थैंक यू बोल रहा है, उसको कुछ नहीं चाहिए, ये कुछ तो है ना. जैसे बच्चे बोलते हैं मम्मी आज तुम्हें खाना बहुत अच्छा बनाया, इन्हें क्या चाहिए ये बोल. Am I right? या आप कभी अच्छी चाय पिलाते हो, फीमेल चाय पिलाते हो, हस्बैंड बोलते हैं लगता है तुझे कुछ शॉपिंग करना है, मेरा कार्ड चाहिए क्या तुझे. सी ये आदत नहीं रही ना बचपन से. बचपन से ना हमारे घर में ऐसा कल्चर ही नहीं रहा थैंक्स कहने का, है ना. बोलते ना घर की मुर्गी दाल बराबर, ऐसे ही कहते हैं ना हम लोग. तो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है. कोई भी आपको कुछ भी अगर सपोज सब्जी लेते हैं, बी थैंकफुल टू हिम. आप ये मतलब जहाँ पैसा दिया इसको क्या थैंक यू बोलना, ऐसे नहीं करना. बिकॉज पैसा है ना, ये हमारी बायो सेंसर्स हैं. ध्यान से सुना, ये बायो सेंसर्स हैं. जब भी आप पैसा किसी को देते हो खुशी से, ग्रेटिट्यूड से, तो वो पैसा वापस आपके पास आने की कोशिश करता है. जैसे आप बेटी की शादी करते हो और बेटी को क्या बोलते हो, जो सुख तूने मायके में दिया ना ससुराल में भी ये सुख देना, ये बोल के विदा करते हो ना, यही बोलते हो ना. तो पैसा भी एक प्रकार की वही बेटी है जो आपने किसी के पास भेजी खुशी से, तो वो खुशी से वापस आपके पास आएगी. लेकिन अगर आपने दुख से पैसा भेजा या शिट फिर से देना पड़ रहा है, तो वो पैसा वापस नहीं आएगा. आप ये नोट डाउन करो, किसी भी मेहमान को, गेस्ट को अगर आप अच्छी सर्विस देते हो, वो मेहमान वापस आपके घर पे आएगा. और अगर आपने अच्छी सर्विस नहीं दी, दोबारा वो आपके घर पे नहीं आएगा. मैंने दुबई में और सिंगापुर में ये एक एक्सपेरिमेंट किया. कैसे, मैं आपको बताता हूँ. वहाँ की जो भी मुझे वर्कशॉप्स के लिए जो करेंसी मिली थी, जो मुझे फीस मिली थी, उस एक नोट के पीछे मैंने पेंसिल से अपना नाम लिखा. और 8 महीने बाद जब मैं वहाँ पे गया वर्कशॉप करने के लिए, आप बिलीव नहीं करोगे, वो नोट वापस मेरे पास आई. मतलब आप सोचो, इंडिया में तो ठीक ये लॉ फॉरेन में भी काम करता है. समझ में आया कि नहीं? पैसा ढूंढता है कि यार वो कहाँ था जिसने मुझे रिस्पेक्ट किया, जिसने मुझे प्यार दिया. हम तो हमारे पर्स में ऐसे ही पैसा डाल देते हैं, कहीं ऐसे ही निकाल देते, ऑटो वाले को देते, रिस्पेक्ट ही नहीं है मनी को. समझ में? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है कि आप देते वक्त भी अप्रिशिएट करो, और कोई अगर आपकी तारीफ करता है तो बोलो हाँ भाई मुझे माँ बाप ने बहुत अच्छे संस्कार दिए हैं, और ऊपर वाला मेरे पे मेहरबान है इसलिए मैं आज आपको सर्विस दे पाया. बोल सकते हो कि नहीं? ऐसा तो कर सकते ना. डोंट ट्राई टू गेट ईगो इन इट, डोंट बी ईगोइस्टिक इन इट, कहने का मतलब है, बट बी अ गुड रिसीवर एंड बी अ गुड डोनर. हम हिंदू में क्या कहते हैं, करण जैसा दानवीर कोई नहीं था, कहते कि नहीं? कि वो, उसको पता था उसका दोस्त गलत है तो भी वो लड़ा, उसको पता था वो मरने भी वाला है तो भी वो लड़ा. सो बी अ गुड डोनर एंड बी अ गुड रिसीवर ऑल्सो. समझ में कि नहीं? सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ द 9th लॉ से, द लॉ ऑफ ओनर एंड इंटीग्रिटी अबेंडेंस. देखो क्या है कि कभी भी एक चीज ध्यान में रखना, अगर बुरा एक्सपीरियंस हुआ है आपको कहीं भी किसी से भी, उस नेगेटिव एक्सपीरियंस को कभी पकड़ के मत रखना. ये चीज ध्यान में रखो, बिकॉज जो भी एक्सपीरियंस को आप पकड़ते हो, एंकरिंग करते हो, दूसरी बार वही एक्सपीरियंस आपको वापस मिलेगा. सो नेवर फील गिल्ट, या मैंने इसको फंसा दिया या उसने मुझे फंसा दिया. नो रिवेंज, नो हेट्रेड एंड नो गिल्ट. इज इट क्लियर? एक एक्सपीरियंस था, मेरे से गलती हुई, मैं मानता हूं और गिल्ट नहीं करना, उसको फॉरगिव करना कि भाई मेरे से गलती हो गई, राइट? मैं क्यों माफी मांगू, वो भी तो गलती करता है, राइट? और सामने वाला अगर कोई गलती करता है, मतलब आपको कहा कि भाई मैं पैसे दूंगा और उसने पैसे नहीं दिया, तो आप क्या करते हो, 10 लोगों को, 50 लोगों को उसके बारे में बोलते हो, यार ये तो बकवास आती है, उसने पैसे लिया और उसने मुझे कभी दिए ही नहीं. अब उसका नाम सोसाइटी में खराब करते हो. लेकिन लॉ क्या कहते हैं, कहता है जो बातें आप दूसरों के बारे में बोलते हो ना, उसी वक्त आपके लिए भी वही बातें यूनिवर्स कहीं ना कहीं क्रिएट करती है. तो जब आप इसकी बुराई करोगे, उसी वक्त आपकी भी कोई बुराई करेगा, राइट? आपको लगता है ऐसे कैसे? सिंपल कॉन्सेप्ट है,
जो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आप यूनिवर्स में छोड़ते हो, कुदरत उसको तथास्तु कहता है, और वो वापस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स वापस आपके पास आते हैं, राइट? आपने कभी भी एटीएम से पैसे निकाले तो आपके अकाउंट में आता है कि नहीं, स्टेटमेंट में आता है कि नहीं कि आपने ये फलाने एरिया से ये इतना पैसा निकाला? आप बोलते यार पैसा तो मैंने यहाँ निकाला, मेरे पासबुक में एंट्री कहाँ से आ गई? तो ये कर्म का रिकॉर्ड है कि जो छोड़ोगे वो चीज वापस आएगी, समझ में कि नहीं? तो पहले बड़े बुजुर्ग क्या करते थे पता है? अब ये देखो राज की बात है, पहले बड़े बुजुर्ग जो होते थे ना वो पैसे कमाने के चक्कर में नहीं जीते थे, गुडविल कमाने के चक्कर में जीते थे। तो उनकी गुडविल कैसी होती थी कि अगर वो बोलते थे मेरा बेटा या मेरा पोता अभी आपके यहाँ पे आ रहा है उसको थोड़ा संभालना 2-3 साल तक, तो उसको कोई भी संभाल लेता था। क्यों? क्योंकि उसकी गुडविल कमाई हुई थी। आज कोई करेगा ऐसे? हम किसी को भेजते हैं कि संभाल, बोले तू ही संभाल, मुझे नहीं संभालना तेरे भी बेटे पोते पते को, राइट? क्योंकि हमने उसके लिए नेगेटिविटी फैलाई तो वो हमें कभी सपोर्ट नहीं करेगा। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम है ना नाम कमाने के चक्कर में, पैसा कमाने के चक्कर में रिश्ते खराब करते हैं। मैं लोगों को कहता हूँ पहले गुडविल कमाओ, पैसे तो बाई डिफॉल्ट आएंगे। हम जितनी भी ब्रांडेड कंपनियां होती है ना, इन्होंने गुडविल बहुत कमाए हैं, टाटा है, बाटा है, ये जो भी लोग हैं उन्होंने गुडविल बहुत कमाई है। बिजनेस तो बाद में करते हैं, जैसे आपने देखा जियो ने कितना समय फ्री दिया, दिया कि नहीं? गुडविल कमाया, उसके बाद उसने उसको पेड किया। सो दिस इज द थिंग। इसलिए कोई भी चीज पहले तो डोनेट करो, पहले तो अच्छा नाम कमाओ, फिर लोग आपके साथ बिजनेस करेंगे। हम उल्टा काम करते हैं, पहला बिजनेस कमाने की कोशिश करते हैं और उस चक्कर में हमारा नाम खराब हो जाता है, और फिर एक बार मार्केट में नाम खराब हो गया फिर कहीं पे नाम पॉजिटिव नहीं होता। ये आपने नोट किया है कि नहीं, समझ में आया कि नहीं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वाली बात है। जैसे अभी आप कहीं जॉब करते हो और आपने बहुत अच्छी गुडविल कमाई है, और जब आप जॉब छोड़ते हो तो आपको अप्रिसिएशन लेटर देते हैं, तो ये लेटर आप और कहीं पर भी प्रेजेंट कर सकते हो। लेकिन आपने उनसे झगड़े करके जॉब छोड़ा है तो क्या आपको लेटर देंगे? नहीं देंगे ना, क्योंकि आपने उनकी कुछ चीजों को होल्ड किया, उन्होंने भी आपकी कुछ चीजों को होल्ड किया, तो ये तो बात बिगड़ने वाली हुई। दूसरी बात, कोई आपको जॉब नहीं देगा, am I right? So this is very important. Now the last law, the law of love, compassion and money, जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि मैं कभी भी किसी को भी पेमेंट करता हूँ ना तो बहुत प्यार से करता हूँ। उनको क्या बोलता हूँ, आज तुम मेरे पास थे और मुझे तुमने बहुत खुशी दी, यही खुशी यही प्यार है ना, तो उसके जीवन में भी लेके आना। तो वो बंदा सही में ऐसे, मतलब मेरे जो लोकल एरिया में जो सब्जी वाले हैं या ऑटो वाले हैं वो कहते, डॉक्टर साहब आपकी हाथ से बोनी होती है ना हमारा पूरा दिन अच्छा जाता है, बिकॉज जितनी देर वो पैसा मैं हाथ में पकड़ता हूँ मैं कुछ पॉजिटिव एफर्मेशन बोलता हूँ या मंत्रस बोलता हूँ या कुछ सिंबल्स बोलता हूँ और फिर वो पैसा मैं उनको देता हूँ। तो सही में ऐसा होता है कि कितने लोगों ने नोट डाउन किया कि आपके पैसे सही में कहीं ना कहीं जादू करते हैं। जैसे हमने, हमारे गुरु कभी हमें 1 रुपया देते हैं या कुछ चीजें देते हैं, विभूति देते हैं या कुछ प्रसाद देते हैं, तो हमें बहुत अच्छा लगता है। क्यों? उन्होंने ये ऑब्जेक्ट को सब्जेक्टिव एनर्जी डाल के दिए, नाउ इट इज नॉट ऑब्जेक्ट, समझ गए कि नहीं? मतलब इन्होंने कुछ दिया है, ब्लेसिंग डाल के दिया है, एनर्जी डाल के दिया है, फिर वो श्री यंत्र है या कोई भी चीज है, समझ? तो ये चीज 10th लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है। हर चीज में प्यार डालो, जब आप उस चीज में प्यार डालते हो ना उसकी लाइफ स्पैन बढ़ जाती है। जैसे अगर आपका मोबाइल है, आप जितना प्यार से संभालोगे यूज करोगे तो आपको नहीं लगता इसकी लाइफ ज्यादा है कि नहीं? नॉर्मली आप क्या करते हैं, शुरू में नया रहता तो अच्छे से रखते हैं, उसके बाद ये फेंका इधर फेंका किधर भी रखती है आपको समझ में नहीं आता है, रात भर चार्जिंग में डाल देते बैटरी बिगड़ी, ऐसे हो जाती है, राइट? अब कदर ही नहीं ना उसकी। तो ये 10th लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, हर चीज जो आपके पास है उसको प्यार से संभालो और उस चीज को प्यार करो। आज आपके घर में पेट भी है तो आप उसको प्यार से रखते हो तो वो आपके पास भागे चले आते हैं ना, जैसे आप घर पे एंटर होते हो, तो आपको नहीं लगता कि इन सारे ऑब्जेक्ट को भी प्यार चाहिए? भले ये बोल नहीं सकते लेकिन ये आपकी एनर्जी से कनेक्टेड है। आपको मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, मेरे पास ऐसे बहुत एग्जाम्पल है लेकिन एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। आज से कुछ 10 साल पहले मेरे लोकल ट्रेन में मोबाइल गिर गया, मतलब पता ही नहीं चला, भीड़ इतनी थी, मोबाइल मेरे जेब से कब गिरा मुझे पता ही नहीं चला,
और उसके बाद कुछ स्टेशन के बाद मुझे रियलाइज हुआ कि शायद मेरे जेब में मोबाइल नहीं है, तो मैंने कोई पास में खड़े थे उन्हें, मैंने वो अंकल को कहा थोड़ा आपका मोबाइल दो, मेरा गिर गया शायद कहीं क्या होगा, उन्होंने मोबाइल दिया, मैंने उसको रिंग की तो किसी ने कट कर दिया, तो मैं समझ गया कि किसी ने उठा लिया और मुझे दे नहीं रहा है वो फोन। तो ऐसे करते करते मेरा स्टेशन आया, मुझे उतरने का समय आ गया, लेकिन मैंने सोचा चलो एक काम करता हूँ और एक स्टेशन आगे जाता हूँ, थोड़ी हीलिंग करता हूँ, थोड़ी सिंबल्स डालता हूँ, थोड़े पॉजिटिव वाइब्रेशंस डालता हूँ और ट्राई करता हूँ। और ऐसे 10 मिनट के बाद दूसरा एक स्टेशन आया और तब तक मैंने उसको हीलिंग वगैरह की और मैं वहाँ पर उतर गया। उतरने के बाद मैंने पुलिस से कहा कि मेरा मोबाइल गिर गया और किसी ने उठा लिया और कोई दे नहीं रहा है। तो उसने बोला अरे पागल है, आज की तारीख में कोई मोबाइल वापस देगा? मुझे पूछा कितने का था, मैंने कहा ज़्यादा महंगा नहीं था, 15-16 हज़ार का था। बोले 15-16 हज़ार छोटी अमाउंट थोड़ी है, बड़ा कोई देगा नहीं वापस। मैंने कहा एक बार आप सिर्फ आपका मोबाइल दो, मैं और एक बार ट्राई करता हूँ। बोले नहीं तो मुझे क्या फ़र्क पड़ता है। तो उनका मैंने मोबाइल लिया, मैंने अपने मोबाइल पर रिंग किया, सामने वाले ने उठाया, उठाने के बाद मैंने उनको सिर्फ इतना बोला भाई साहब मुझे सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड चाहिए, मुझे मोबाइल नहीं चाहिए, आप प्लीज़ मुझे वो दो चीज़ दे दो। तो उसने एक मिनट के लिए सोचा, उसने कहा ठीक है आप कहाँ पे हो? मैंने कहा मैं ये स्टेशन पे हूँ, ये प्लेटफॉर्म नंबर पे, ये इंडिकेटर के नीचे खड़ा हूँ। तो उन्होंने बोला ठीक है मैं आगे के स्टेशन पे गया, मैं आता हूँ वापस। तो वो पुलिस वाला बोलता है बेटा तुम्हें बेवकूफ़ बनना है, ऐसे मैं वापस थोड़ी आने वाला है तुम्हें मोबाइल देने के लिए। मैंने कहा 10-15 मिनट बाद देखता हूँ, नहीं आया तो मैं निकल जाऊँगा। बोले ठीक है मुझे क्या फ़र्क पड़ता है। और आप बिलीव नहीं करोगे 20 मिनट बाद वो बंदा सही में मेरे पास आया, क्योंकि वो आगे निकल गया। वापस आने के बाद मुझे मोबाइल दिया गया, मैंने सिम कार्ड मेमोरी कार्ड निकाला, मैंने उसे दे दिया। मैंने कहा बहुत अच्छे इंसान हो, बस मुझे ये दो चीज़ चाहिए थी, बिकॉज मैं डॉक्टर हूँ, पेशेंट्स के नंबर्स और काफ़ी लोगों के कॉन्टैक्ट्स इंपॉर्टेंट, क्योंकि तभी मैंने सिंक नहीं किया था मेरे ईमेल आईडी से, तो वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। तो वो बंदे ने मुझे वापस मोबाइल दे दिया, उन्होंने वो एक महाराष्ट्रीय पर्सन था, उसने मुझे बोला तुम्हें देवाचे माणूस है, मतलब तुम भगवान हो, भगवान के आदमी हो। मैंने बोला ऐसे क्या हो गया? मैंने बोला क्यों क्या हो गया? बोले नहीं नहीं आपने ना मेरा बुद्धा का फोटो रखा डेस्कटॉप पे, और जब रिंगटोन बजा ना तो बुद्धम शरणम गच्छामि, और वो बुद्धिस्ट बंदा था, उसने 5,000 में मेरा मोबाइल दुकान वाले को बेच भी दिया था, वो 5,000 वापस दिया और वो मोबाइल लेके मुझे देने के लिए आ गया। क्यों? क्योंकि हमने इस मोबाइल से बहुत प्यार किया, हमने उसको पॉजिटिव वाइब्रेशन छोड़े। मतलब ये जीता जाता एग्जाम्पल है कि आप सही में कोई भी चीज़ को, आपकी प्रॉपर्टी के इश्यूज चल रहे हैं या आपका कोई शॉप है और आपका कोई सामान बिक नहीं रहा है, आप उसमें पॉजिटिव एनर्जीज डाल सकते हो, पॉजिटिव वाइब्रेशंस डाल सकते हो, समझ में आया कि नहीं? तो जब आप ऐसे करते हो तो वो कस्टमर को पॉजिटिव वाइब्रेशन मिलेंगे, तो डेफिनेटली वो आपसे बिजनेस करेगा। लेकिन आप क्या है उसको डेडलॉक करके रख दिए कि ठीक है बिकता नहीं है ऐसे ही रख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता ऐसा है, तो वो चीज़ आएगी नहीं। और जब आप कस्टमर को दिखाओगे उसको वो चीज़ में कोई वाइब्रेशंस नहीं आएंगे, कोई एनर्जी नहीं आएगी, कोई फीलिंग भी क्रिएट नहीं होगी, वो क्यों खरीदेगा आपसे? क्यों खरीदेगा? कोई नहीं खरीदेगा ना। तो ये 10th लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, यू शुड लव ईच एंड एवरीथिंग। आपके पास आज जो कुछ भी है, चाहे ज्वेलरी है, चाहे आपके पास कोई कार है, बाइक है, जो भी चीज़ है, आपको उसको बहुत प्यार से रखना है। और जो भी पैसा आपके वॉलेट में है स्पेशली उसको तो प्यार देना है, और उसको यही बोलना है कि जहाँ पे भी जा रहा है जहाँ, और खुशी बांटना। और जब तुझे लगे तो मेरे पास है, स्टार्ट स्पीकिंग टू मनी, आई टेल यू मनी विल स्पीक टू यू। समझ में कि नहीं? हम लोगों से बात करते हैं लेकिन पूरी लाइफ तो पैसों के लिए जीते हैं, तो क्यों ना आज के बाद हम पैसों से बात करें, पैसों को इन्वोक करें, पैसों से प्यार करें, पैसों को रिस्पेक्ट दें, तो आपको नहीं लगता वो चीज़ वापस आपके पास आएगी? व्हाट यू थिंक? आप वो, आई होप यू एग्री। समझ में कि नहीं? ये फंडा क्या हुआ, हमें बचपन से किसी ने नहीं समझाया। फ्रॉम द स्टार्ट ऑफ द टॉक मैंने आपको क्या कहा, हमारे पेरेंट्स ने हमारे अंदर GPS का एंड डेस्टिनेशन क्या डाल दिया, बी ए डॉक्टर, बी ए इंजीनियर, बहुत पैसे कमाओ, अच्छा बिजनेसमैन बनो, अच्छा जॉब करो, अच्छे पैसे कमाओ, एंड डेस्टिनेशन डाल दिया, और हमारा टारगेट वो मनी को सेट कर दिया। लेकिन ये कभी नहीं बताया कि भाई पैसों के साथ व्यवहार कैसे करना है, पैसों के साथ डील कैसे करना है। आज प्रॉब्लम क्या हुआ कि हर जगह क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, ये सब चलता है, पेटीएम चलता है, पैसा तो करेंसी तो चलती नहीं है, ये वेस्टर्न कंट्री में तो बंद हो गया, इंडिया में भी खत्म होने को आया। तो ये जो पैसों का सेंसेशन था ना, जो एक सुकून देता था, एक फीलिंग देता था, ये खत्म हो गया।
हम कुछ भी शॉपिंग करते हैं पहले कार्ड स्वाइप कर लें, ऐसे ही करते हैं ना, आदत सी हो गई है ना, मैं ट्रांसफर कर दूंगा, एनएफटी कर दूंगा, मतलब ऐसे हो गया। पहले ऐसे नहीं था, पहले उसकी वैल्यू करते थे, उसको संभाल के रखते थे, राइट, इतना रिस्पेक्ट देते थे। आज दिवाली में भी, लक्ष्मी पूजन के टाइम पे भी हम पूजा नहीं करते। पहले क्या था, लक्ष्मी की पूजन होती थी, पैसों की पूजा होती थी, आपका जो किताब था, जो अकाउंट्स का बुक था, उसकी पूजा करते थे, स्वस्तिक ओम ये सब ड्रॉ करते थे, टीका करते थे, करते थे। सी हिंदू माइथोलॉजी में ये सब चीज को इम्पोर्टेंस क्यों दिया गया, त्योहारों को इम्पोर्टेंस क्यों दिया, सेलिब्रेशन, नवरात्रि, गणपति, ये सब क्यों था, कि मनी का एक फ्लो होना चाहिए। हम बोलते ना कि अब नवरात्रि आएगी मतलब अब बिजनेस का कुछ होगा, अब दिवाली आएगी मतलब अब शॉपिंग होगी, मतलब स्टेग्नेशन नहीं होना चाहिए। आपने नहीं तो क्या है, आप सोचो अगर कोई त्योहार ही नहीं होता, कोई फेस्टिवल ही नहीं होते, आप शॉपिंग करते, आप घर सजाते, सोसाइटी को सजाते, नहीं सजाते। तो बाय डिफॉल्ट हमारे बुजुर्गों ने ये सब जो त्योहार ऑर्गेनाइज किए हैं, ये इसलिए किए कि पीरियोडिकली फिर से हम डिप्रेशन से बाहर आ जाएं, फिर से हम सेलिब्रेशन में आ जाएं, अपनों को बुलाएं, इनवाइट करें, उनको खाना खिलाएं, उनको रिस्पेक्ट दें, है ना। उस वक्त हम सब भूल जाते हैं। अब बॉम्बे कभी आओ और आप देखो जब गणपति विसर्जन होता है लोग कैसे सेलिब्रेट करते हैं, सिर्फ हिंदू नहीं, मुस्लिम भी, क्रिश्चियन भी ऐसे सेलिब्रेट करते हैं, और जब क्रिसमस होता है तो हिंदू भी क्रिसमस को सेलिब्रेट करते हैं। तो ये सेलिब्रेशन की वजह से बॉम्बे इज अ कॉस्मोपॉलिटन, उसमें वहां पे कभी पैसों का रिसेशन नहीं आता है, यू गॉट माय पॉइंट, कभी रिसेशन नहीं आता है, क्योंकि सारे लोग सारे त्योहार मनाते हैं, तो सबके पास वो एक वाइब्रेशन क्रिएट होती है मनी की, फिर से एक फ्लो आ जाता है मनी। यहाँ क्या होता है, मैं देखता हूँ लोग सिर्फ अपने ही त्योहार मनाते, दूसरों के त्योहार में उसी को कोई इंटरेस्ट ही नहीं होता, am I right? So I hope you have understood the concept of the money, that money is a live energy and you have to respect it, you have to love it, you have to take care of it, और उसके साथ बातचीत करो कि यार आज मुझे इतनी जरूरत है, अगर आपके पास 10 रुपया की आप बात करोगे कि आज मुझे 1000 रुपया चाहिए, 2000 चाहिए, मैं आपको चैलेंज करता हूँ, एंड ऑफ द डे यू विल गेट दैट मनी, क्योंकि एक मनी दूसरे मनी को खींचता है, बोलते हैं ना पैसे पैसे वाले को खींचता है, पैसे पैसे वाले को खींचता नहीं है, पैसा पैसे को खींचता है, समझ में कि नहीं, क्योंकि एक चीज दूसरी चीज को खींचता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर मैं हॉटस्पॉट चालू करता हूँ तो आपको नेटवर्क मिलेगा कि नहीं, आप मेरा नेटवर्क यूज कर सकते हो। तो इसी तरह से अगर मेरे पास कुछ पैसा है और मैं कहीं पॉजिटिव में इन्वेस्ट करता हूँ वो और पैसे लेके आएगा, और उसको इन्वेस्ट करता हूँ वो और पैसे लेके आएगा। तो ये जितने भी मिलियनर्स लोग है ना, ये लोग समझते हैं कि मुझे कहीं ना कहीं डोनेट करना है, कहीं ना कहीं दान करना है, कहीं ना कहीं धर्म करना है, कहीं ना कहीं मुझे यज्ञ करना है, पूजाएं करवानी है, पंडितों को लेके घूमते रहते हैं लोग, है ना, राइट, एनर्जी बढ़ाते रहते हैं, उनको पता है एनर्जी बढ़ेगी, ब्लेसिंग बढ़ेगी, पैसा मेरे पास आए, राइट। लेकिन मैं लोगों को कहता हूँ डोंट बी डिपेंडेंट ऑन एनी वन, यू स्टार्ट मेडिटेटिंग, यू स्टार्ट हीलिंग योर सेल्फ, यू स्टार्ट डूइंग योर योगा, अपनी साधना बढ़ाओ, अपने ऑरा को एक्सपांड करो, देखो पैसा कैसे आपके पास आता है ना। लक्ष्मी उसी के पास जाती है जो दिल से उसका स्वागत करता है, उसी के पास जाती है, जो रो रो के बैठा रहता है लक्ष्मी उसके पास कभी नहीं आती। आपने कभी बेघर को कितना भी भीख दो कभी उसको खुश होते हुए देखा है, मंदिर के बाहर जितने भी बेघर्स बैठते हैं, भिखारी बैठते हैं, कभी उनको खुश होते हुए देखा नहीं, रोते रोते मांगते भाई साहब कुछ दे दो दे दो, समझ में आ रहा कि नहीं। लेकिन जो लोग बहुत खुश रहते हैं ना उनके पास बाय डिफॉल्ट पैसे आते हैं। अब तिरुपति में, वैष्णो देवी में पैसे ही डाल देते हैं, शिरडी में मैंने देखा है लोग पैसे डालते रहते हैं, इतना पैसों का भंडार होता है। आप गुरुद्वारा में जाओ इतना लंगर होता है वहां पे, कभी मना करते नहीं, करते खाओ जितना खाना है, समझ में, क्योंकि उन्हें पता है ये जाएगा और कोई देने आ जाएगा, ये जाएगा और कोई देने आ जाएगा। लेकिन ये कॉन्सेप्ट हमें कभी समझा ही नहीं है, हमें लगता है ये जाएगा तो वापस कहाँ से कोई आएगा, तो हम उसको पकड़ के रखते हैं। दिस इज वेरी रॉन्ग थिंग, नेवर होल्ड द मनी, नेवर होल्ड द पर्सन, लेट मनी बी फ्री एंड लेट पीपल बी फ्री, समझ में कि नहीं। बच्चा अगर 2 साल का खेलता है ना और उसको पकड़ोगे ना तो बच्चा रोएगा, लेकिन बच्चे को खेलते दोगे ना तो वो आपको स्माइल देगा, है ना। तो पैसा भी ऐसा है कि पैसे को छोड़ दोगे ना, शॉपिंग करो, एंजॉय करो, मतलब अनवांटेडली नहीं, जहां आपको जरूरत लगती है आप खरीद लो,
तो वो पैसे को लगेगा हाँ मेरी वैल्यू क्या, एक अच्छी चीज खरीद के लेके आए मेरे पास, अब वो चीज की वैल्यू कर रहे हैं। पहले जो पैसे हमारे पास थे उसकी वैल्यू की, उसके बाद जो चीज हमने खरीदी हमने उसकी वैल्यू की, एम आई राइट? तो वो दूसरा पैसा लेके आएगा। लेकिन हम कोई चीज खरीद के लाते और उसकी वैल्यू नहीं करते तो वो चीज स्टैग्नेंट हो गई। तो आपको पता है स्टैग्नेंट वाटर भी काम का नहीं है, बासी पानी काम का है, बासी खाना काम का है, नहीं काम का। तालाब का पानी कोई पीता है, नहीं पीता है। गंगा देखो कितनी फ्लो हो रही है, देखा ना अपने ऋषिकेश में फ्लो होती है तो कभी वैली नहीं होती है, क्यों? क्योंकि फ्लो हो रही है। तो पानी को भी फ्लो होने दो, इट्स एन एनर्जी, सिक्स एलिमेंट है, फ्लो होने दो, जितना फ्लो होगा वापस आएगा आपके पास। इसलिए मैं लोगों को कहता हूं आपके पास ये दो ही चॉइस है, प्रॉस्पेरिटी कॉन्शियसनेस एंड पुअरिटी कॉन्शियसनेस, सिर्फ दो ही चॉइस है आपके पास। इफ यू वॉन्ट टू बी इन अबंडेंस यू हैव टू हैव अ प्रॉस्पेरिटी कॉन्शियसनेस, एंड इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ रिच यू हैव अ पुअरिटी कॉन्शियसनेस। आप पैसा कमाना चाहते हो लेकिन अंदर से लगता है तू गरीब है, तू गरीब है, ऐसा है, दिस इज पुअरिटी कॉन्शियसनेस। लेकिन आप बोलो मैं तो ऑलरेडी पैसे वाला हूँ, मुझे तो कोई, मैं तो लखपति हूँ। कुछ लोगों को हम नहीं बुला देते तो लखपति है, हम बोलते हैं तो पागल है, बड़ी बड़ी बातें करता है, बट ही इज हैप्पी इन हिज ओन वर्ल्ड। वॉट इज अल्टीमेट एम? टू बी हैप्पी, समझने के लिए। तो अगर आपको हैप्पीनेस मिलती है तो योर इन अबंडेंस। जैसे 3 साल का बच्चा होता है ना, वो छोटे से इस खिलौने को प्लेन समझता है और वो ऐसे ही इज हैप्पी विद दिस प्लेन, 5-10 रुपए का, कोई प्रॉब्लम नहीं, व्हाट्स रॉन्ग इन इट। उसको आप लाखों का बिल लेके आओगे बोलेगा नहीं वो नहीं चाहिए, मुझे तो वो वाला चाहिए, खिलौना वाला चाहिए। सो ट्राई टू बी हैप्पी। अगर आपका एंड डेस्टिनेशन इज टू बी हैप्पी, टू बी इन पीस, तो वाई नॉट रीच डायरेक्टली। उसको पैसे का जरिया मत बनाओ कि पैसा आएगा तो ही मुझे खुशी मिलेगी, पैसा आएगा तो ही मुझे सुकून मिलेगा। डोंट मेक अ रॉन्ग एंकरिंग इन योर माइंड, इज इट क्लियर? समझने के नहीं, आप ध्यान भी करोगे तो भी खुशी मिलेगी, शांति मिलेगी, समझने के नहीं। तो हम गलत चीजों को एंकर, नहीं नहीं एक अल्कोहल एक थोड़ा पैक मार ले तो खुशी मिलेगी, एक सिगरेट स्मोक कर ले तो खुशी मिलेगी, समझना ना कि नहीं। तो दिस इज अ रॉन्ग वे ऑफ एंकरिंग, आपने गलत चीज को माइंड में डाल दिया है, राइट? खुशी तो किसी से भी मिल सकती है, ये तो हमारे मन की बनाई हुई भावनाएं हैं, ये तो गलत चीज नहीं कि ये पीऊंगा तो ही मुझे खुशी मिलेगी, ऐसे थोड़ी है, राइट या रॉन्ग? तो ये चीज को हम क्या है गलत इल्यूशनरी क्रिएट करते हैं और पूरी लाइफ हम इल्यूशनरी जीते हैं। भगवान ने आपको कभी गरीब बनाया ही नहीं है, वो क्यों बनाएगा? आप कभी अपने बच्चे को गरीब बनाओगे? कभी बनाओगे? कभी नहीं। बच्चा आपको छोड़ के भी जाएगा ना तो भी भर भर के दुआएं दोगे उसको, यार तू जहां, तुझे जहां जाना है तू बस अपनी अच्छी जिंदगी जी ले। तो भगवान भी यही बोलता है, तू कहीं पर भी बच्चा तू जा, मैं तेरे साथ हूँ। But we are disconnected with the God, we are disconnected with the nature, that's why we are suffering and we are struggling, right? I hope you have understood the concept of law and abundance. Aur agar ye 10 laws aap really follow karoge apni life mein, mujhe nahi lagta aapko life mein kabhi bhi problem aa sakta hai. Main aapko challenge karta hu, you take your own experiences. Maine abhi jitne bhi 9,500 logo ko aaj tak sikhaya hai, ye किसी ने भी आज तक कंप्लेन नहीं की कि सर ये कोई लॉ काम नहीं करते, ये काम करेंगे क्योंकि ये नेचर के लॉ है, मेरे भी कोई बनाए हुए लॉ नहीं है, मैंने तो सिर्फ उसको रीडिस्कवर किया है थ्रू माय ऑरा रिसर्च, थ्रू द एनर्जी रिसर्च, समझ में क्या? मेरे कोई बनाए हुए नहीं है ये लॉ, ये ऑलरेडी थे, मैंने उसको एक्नॉलेज किया है, राइट? तो आपको आज ये 10 लॉ मिले हैं, घर पे जाके ये यूट्यूब देखना, 54 मिनट की ये टॉक है मेरा, और उसको रिवाइज करना, मे बी एक टाइम में डाइजेस्ट नहीं होगा, एक दो बार आपको और सुनना होगा। मैं खुद भी जब मैंने पहली बार ये टॉक दिया और उसके बाद 7-8 बार मैंने सुना, तब मुझे समझ में आया कि बचपन से एक्चुअली मैं ये लॉस को फॉलो कर रहा था, इसलिए मेरे लिए बहुत इजी हो गया, यू गॉट माय पॉइंट? लेकिन अगर आप कोई लॉ फॉलो नहीं कर रहे थे ये 10 में से, आज के बाद उसको फॉलो करना शुरू करना, ओके? सो थैंक यू वेरी मच, आई होप यू ऑल हैव एंजॉयड, एंजॉयड Sir, thank you all so much. Any questions? Please elaborate the law number 9 once again. Which law? Number 9. Number. Oh, sorry. I don't go back. Yeah. The law of
ओनर एंड इंटीग्रिटी एंड अबेंडमेंट, मैंने आपको कहा ना कि पिछला जो भी अनुभव है वो अनुभव को पकड़ना नहीं, इट वॉज ऑन दैट एक्सपीरियंस वॉज ओनली फॉर दैट मोमेंट। हम नॉर्मली क्या करते हैं, नहीं यार बहुत बुरा अनुभव यार, एक को पैसा दिया उसने कभी वापस नहीं दिया, आज के बाद मैं किसी को पैसा नहीं दूंगा, किसी को उधार नहीं दूंगा। समझ में आ रहा है कि नहीं, ऐसा होता है। और कभी सपोज हम टाइम पे किसी को पैसा नहीं दे पाए, हमें गिल्ट होता है, नहीं आज के बाद किसी से लूंगा नहीं यार, मैं टाइम पे दे ही नहीं पाता, मतलब वो हमें गिल्ट होता है, शेमफुल लगता है यार मैं कैसा बनता हूँ, देखना मैंने बोला प्रॉमिस किया लेकिन मैं नहीं दे पाया। तो ये लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो पुराने एक्सपीरियंस को पकड़, जैसे हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि अरे नहीं नहीं पैसा तो बहुत, उसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, आजकल का जमाना खराब है, किसको एक बार दोगे ना वापस मिलते नहीं, ऐसे सब बिलीफ सिस्टम हमारे दिमाग में बैठ गई है, या तो उनके एक्सपीरियंसेस बैठ गए या हमारे खुद के अपने एक्सपीरियंसेस है, है ना। जैसे कभी कभी कोई बोलता है यार बच्चों के ऊपर ज्यादा पैसे खर्च मत करो, बच्चे तो वैसे भी बिगड़ने वाले, फ्यूचर में कोई बच्चा काम में नहीं आने वाला। देखो कैसी कैसी बातें ना हमारे अंदर बिलीफ सिस्टम बना देते हैं, और उस बिलीफ सिस्टम से ही हमारी लाइफ चलती है। मैं लोगों को एक ही चीज बोलता हूँ कि कोई भी चीज 100% दिल से करो, कोई एक्सपेक्ट मत करो कि ये वापस आएगा, अगर आपका है आपको वापस मिलेगा। जैसे मैंने ये मोबाइल का एग्जांपल आपको दिया, और आपका नहीं है ना तो नहीं आएगा वापस, सो डोंट फील बैड अबाउट इट, राइट, बट डोंट होल्ड एनीथिंग, गुड थिंग और बैड थिंग डोंट होल्ड अबाउट इट। जो भी है उस मोमेंट का एक्सपीरियंस लो, उसका मजा लो और लाइफ को आगे बढ़ने दो। इज इट ओके? यस, एनी मोर क्वेश्चन फ्रॉम योर साइड? ओके, सो थैंक यू वेरी मच। सर ने अभी जैसे बहुत सारे हमको भी लॉज में बताया कि डायरेक्ट मनी को क्यों नहीं बुला सकते हम अपने पास, या ये हमें तो वैसे भी आदत है लॉज तोड़ने की, तो सर ने इसको भी आसान कर दिया। सर हैज फाउंड आउट इन मेडिटेशन ओनली, थ्रू चैनलाइजेशन ओनली, देर अबाउट 6 सिंबल्स, यूनिवर्सल कोड्स होते हैं। जैसे आजकल हर जगह पासवर्ड का जमाना है, तो मनी और अबंडेंस का भी पासवर्ड है हमारे पास, तो वो 6 पासवर्ड्स हैं जो कल प्रैक्टिकली हमारे देहरादून सेंटर में आपको सिखाए जाएंगे। उसका जो एनर्जी एक्सचेंज है दैट्स ओनली फॉर 1500 रुपीज़, सो यू ऑल आर वेलकम टू जस्ट लर्न दोज पासवर्ड्स, एंड आपको बस वो पासवर्ड्स यूज़ करने अपने लाइफ में। So you will be in abundance and obviously there will be no problem for money. And I would now request Mrs. Pooja Kapoor to please come and wind up the session, and plus orient about what kind of other passwords we are using for our life. Thank you. During sir's talk just now, you heard the word aura a lot many times. I don't know how many people are aware of exactly what the aura is. Do all of you know what the aura is? In Hindi we call it Abha Mandal. It's the magnetic, electromagnetic waves around our body. Like in a calendar, if you see any of your spiritual gurus or your gods, you see a golden halo, we call in English, or you see a glittery silver light or a white light. Basically, that's the aura of that god. It is just not created because it's a painting and it's used to beautify the painting. It's not used for that. It is basically the electromagnetic field of that particular god. All right? So similarly, like if you're a very pure soul, then you have a golden glittery white aura. But lesser mortals like us, we cannot have as pure aura as gods. So we also have an aura which is in the colors of the rainbow, okay? Just like our human body is actually made of, it functions like we are a bundle of energy actually. So what you see, stand here, that will be more comfortable. So what you see here is basically just one aspect of the body. So this is the physical self, which we say the solid, which you can see, right? Apart from this, we also have an energy field, which is the aura, which is the gaseous state of our body, all right?
सो आपने देखा कि बचपन में आपको कभी कोई चोट लगती थी, कभी कुछ होता था, या कहीं बाहर से आप आए और बच्चा रो रहा है तो ग्रैंड मदर ने नमक लिया और नमक से आपकी नज़र उतार दी और बच्चा रोना बंद कर देता। सो बेसिकली इट इज नॉट दैट इट वॉज जस्ट अ रिचुअल और समथिंग, इट वॉज नॉट समथिंग ऑर्थोडॉक्स, इट इज वेरी साइंटिफिक। सॉल्ट हैज द पावर टू अट्रैक्ट ऑल काइंड ऑफ नेगेटिविटी एंड दैट इज वाई यू पुट इट इन टू द वॉटर आफ्टर दैट। So basically, seven times when you put it around the person's head or the body, all your seven layers of the aura are clean, and that's how you put it into the water. And that energy, which came, a negative energy which came into the child, can just be warded off right from the gaseous level. So what happens is that anything negative which is coming towards you first comes into the gaseous level, then comes into the liquid level, that is your blood or the lymph, that is in the liquid level, which you get tested pathologically, and later on it comes into your body system, your organs, your kidney, your liver, you get a cancer, you get kidney stones, whatever, right? So now, what sir was saying, aura, right now it can be photographed. Now sometimes what happens is you get a feeling that something is, you're uncomfortable, okay? You get yourself tested in the pathology because that's the only option you people have. You go to the doctor, you get all your tests done because the doctor also doesn't exactly know sometimes what's happening. So you get a test done but nothing comes in the pathological report and the doctor says you're fine, are kuch nahi, aap ek vitamin khao, kuch khao and aap chale jao. Now, you're still uncomfortable. What basically that indicates is that there is something which has come into your gaseous level. In your aura, it has already come. Now, if you have the power to take it off from here itself, through the various modalities which sir teaches, there are various healing modalities, like we have the Karuna soul healing, we have psychic surgery. Now, with that procedure, we can take off that disease from the gaseous level itself. Now, once the disease enters your body into the liquid level, the lymph or the blood, then that's the time the pathological reports say you have this problem. Now, if you still neglect it, sometimes we keep neglecting ourselves. Yeah, and sometimes I think our senses are so dead that we don't even feel it unless the problem is really entered inside. So that's the time when somebody has kidney stones or you have a cancer. That means the negative energy has entered your physical body, the solid level. That is this, absolutely the solid level. Now, as sir says, that during one day, you have 60,000 thoughts coming into your mind, and out of which 90% are negative. So that means every day you get 54,000 negative thoughts which keep collecting into your body. Now as they keep storing into your body, you keep getting diseases, right? So the more you think of negative things, the more they get accumulated into your body. So your gaseous level gets affected, your liquid, and then finally the solid. Okay, now we don't want to be as late as going into the pathological level. If we can find out beforehand from the gaseous level itself, why not? So this is a science which is a little ahead of the medical science. So what we need to do is, against any white wall, you just have to stand with your arms open and we take a photograph of you and then we put it into the software and we will be able to see a picture of your aura, what it is right now. How much negativity, how much positivity, whether a disease is going to come into you, how pure a soul you are, or if something 6 months in advance is already about to come towards your knees or towards your thyroid or towards your stomach or whatever. It can be detected beforehand. Now this is, the disease is just one aspect of it. Sometimes people have recurring problems, like they have relationship issues with everybody. Sometimes, you know, you see people who are very irritable, or sometimes a person gets married, he gets divorced. Sometimes people don't have children, no matter how hard they try. You know, they've tried all sorts of medical things, it doesn't happen. So they can have an imprint from the past life, something which they've done in the past life because of which it has come into this life. Even that can be found out through the aura photography. It is also found out through the aura photography that you have some issue like that. So we find out and then we suggest you a different healing modality. What can be done to overcome that? So it can be, there is a particular healing called Karuna soul healing. Then there is a procedure called psychic surgery. And we basically, the mission believes in teaching you that healing so that you heal yourself. Because as sir says, if I sit and heal you, maybe I have a 20 or 30 or a 40% relationship with you. So the healing will only work that much. And you yourself are attached to the family 100%, 200%. If you heal your child or your husband, I think you'll be attached 100% or even 200%, right? So the healing works much more.
So what we do is we teach you the healing and you heal yourself and your family, whether the person is sitting right next to you or distance. So this healing works both ways. Even if a person is sitting here and you heal him in America, he will work because it's all energy. Okay? So then sometimes the case further is a little more complicated, then we suggest you a past life regression. So that's the time when we take a person into his past life, we take you into the subconscious, and that's the time if there is some problem because of which you are suffering something today. So we basically heal you, and that's what sir said, that we do not do it by hypnotism. This particular method is such that we just straight away take you into the subconscious and you exactly remember what you saw. I'm not going to say that what you saw it yourself, you will remember it. We will help you heal it. So you need to be a healer before you go for a past life regression so that you can heal yourself. And like supposing you've seen something very traumatic in your life, you've died in a flood, or you're a rape victim or whatever. So that can be very, very traumatic for you. So to get used to that, you have to be a healer before that. And even the person who is actually doing a past life for you is continuously healing you for that. So in our particular mission, we don't see any sort of people who are upset after seeing their past lives. They've seen very horrible scenes, but in spite of that, they've come to terms with it and they've taken a lesson from it and they've moved further in life. So these are a few things which the mission is doing. And you're most welcome in case you want to get yourself an aura photograph. And the money and abundance healing will be taught by sir tomorrow in the Dehradun Center. So with this we wind up. Thank you very much. That was certainly an informative session, and I'm sure we have a lot to take home today. I would like to thank Ms. Dr. Uday Shah for being here and sharing his knowledge and experience with us. I would now request Ms. Manisha Dogra, Head Programs and Experience, WIC India Dehradun, to present WIC Memento to Dr. Uday Shah as a token of our gratitude.